दोस्तों, नॉलेज इंडस्ट्री में खुश आमदीद। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी और आप अपने दोस्तों यारों में भी शेयर कर रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो एक नायाब परिंदे के मुतालिक है। इस नायाब परिंदे का नाम गोल्डन प्लोवर है। गोल्डन प्लोवर एक ऐसा परिंदा है जो अपनी हिजरत की वजह से मशहूर है। ये हर साल अमेरिका की रियासत अलास्का से 4000 किलोमीटर की परवाज़ करके हवाई के जजीरे तक हिजरत करता है। इसकी ये परवाज़ 88 घंटों पर मुहित होती है, जिसमें वो कहीं नहीं ठहरता। दोस्तों, रास्ते में कोई जजीरा नहीं और ये परिंदा तैर भी नहीं सकता। दरमियान में कहीं सस्ताना भी नामुमकिन है। जब साइंसदानों ने इस परिंदे पर तहकीक की तो इनको पता चला कि इस परिंदे को ये सफ़र मुकम्मल करने के लिए 88 ग्राम चिकनाई की ज़रूरत होती है, जबकि हकीकत में इस परिंदे के पास परवाज़ के ईंधन के तौर पर तकरीबन 70 ग्राम चिकनाई दस्तयाब होती है। अब होना तो ये चाहिए कि ये परिंदा 800 किलोमीटर पहले समुंदर में गिरकर ख़त्म हो जाता, लेकिन ये अपनी मंजिल तक कैसे पहुंचता है, इसका जवाब हैरान कर देने वाला है। असल में ये परिंदे ग्रोहों की शक्ल में वी की शेप बनाकर परवाज़ करते हैं और अपनी पोजीशन चेंज करते रहते हैं, जिसकी वजह से इन्हें हवा की रगड़ का कम सामना होता है। बनिस्बत अकेले प्रवास करने के इनकी 23% एनर्जी सेव हो जाती है, जो इनको हवाई के जजीरे तक पहुंचा देती है। 6 या 7 ग्राम चिकनाई इनके पास रिज़र्व फ्यूल की सूरत में भी मौजूद होती है, जो हवाओं का रुख मुखालिफ होने की सूरत में इनके काम आ जाती है।